ਮੰਡਾ ਦਰਦ ਕਿਵੇਂ कल वहाँ क्या चाहिए बदे हो? ਇਹ ਸਹੀ ਲੈਬਰ ਦਾ ਖਾਮਣਾ ਹੈ अच्छा ਜੀ ਚਾਚਾ ਜੀ ਤੂੰ ਧੋਤੀ ਖੜੀ ਤੇਰਾ क्या करना ਨਾ ਦੇ ਸਾਹਿਬ ਨਾ ਦੇ ਸਾਹਿਬ मोहम्मद शहजाद ठीक है चलो रोटी वाले ज्यादा जुलो पे अब भाई मिनट मार दो के देनी हाथ ना दे साहब भैया ना दे साहब मोहम्मद अदनान ठीक है जुलो पे ना के पूछ खड़े में अंकल सर रोटी नहीं खवानी मजदूर हम अब तेरा ना क्या है भाई मोहम्मद फियाल मोहम्मद दे दर्द की में धार धार करे आ गया एक कड़ी गाल है तो मिर्चा तो ना कहो सही अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हाल है ठीक हो मस्त हो माशाल्लाह दरवेश खान रकबे ते आज त्रेशलाई खड़ी है मजदूर लगे पन आओ तो दाएं दिखाओ सामने वाला क्या चाहिए बदे हो? ये सही लेबर दा खामना है अच्छा जी हां आज आपने भी बनाया? काहे ना से दाने तो थी ने आसे अगो पिछो अच्छा। गंढे ना दसे ने आसे अच्छा पकवाए हुए। दरवेश खान के राह के आखी खड़ा रोटी बनवे ना पे चलो बिस्मिल्लाह करो घेनो अपना ले गिना जो नींद गिननी है कानून सारे वास्ते हिको जी आउंदे नहीं ये मजदूर रंग ने गिन सो रोटी दी क्या सर जी बिल्कुल हक है साडा शादी दी गिन दे हर को नहीं तुसा दी सही रोटी जो खवाई बैठे हैं अच्छा जी हाँ। नहीं वो मजदूरी की कराने खड़ा उन्होंने रोटी दे पैसे नहीं हिसाब कटे सा ना महीने का अच्छा जी जी अच्छा लाजम लिखे ने भाईजान जरा हाथ धोए ना उसी हाथ लिखी ए ना लिखी ना वैसी जरा हाथ ना धोती और रिटायर्ड है तो हां क्या है तो मिनट मारो भाईजान ये तो क्या है जरा हाथ धोए सी उन्हें ना लिखी सी जरा ना धोए सी और रिटायर्ड है तो भाईजान ना दसामी दा मोहम्मद बिलाल चल जो रुपया तबे दे अब तेरा ना जी सब चली रज्जा बली चल जो भैया तेरा ना बेटा ठीक है क्या है ना तेरे भाईजान तेरे ना मेरा नाम मंजूर है चल चोर जो तेरे लेंगे नहीं थी इधर लग नहीं थी अब मिनट मार तू खेल ना तू मैं कुछ ना दसा मिनट मार अब अब्दुल ना लिखवा 24 बंदे आ चुकन जमी जी हां प्रेशर दिखा मेरा भाईजान ना दसा मैं फिदा हुसैन हां जात की है खोखर खोखर हाँ। चल जो पिया उठो जोलो पे भाईजान तू सारे से बग्गा मेतला हां बग्गा मेतला तेरा ना 4 दफा लिखना जो पिया अंधारे वाली चलाना अपना पाओ मेरा भाई पाओ खाओ अदा मैं तेरे नाल बैठी हूं भाई अदा मैं पाना भी आ देना मेरा यार है पुराना थोड़ा जी बहु ये देता पैसे साहब मैं इधर लिखवाने को था देता पैसा हां तेरा नाम आया पे दरवेश खान चैनल ठीक है ओके करो इन्होंने मैं इधर लिखवाने को था हां बड़ी दरवेश खान गिनो को अब मिनट मार भाई फालास दे याद को मिनट मार अरे खा मेरा बिरा अदा तक को साला नहीं जा मिल गए थे तब साला मिल साला बोगा दा कल वहाँ कोई इंतजाम नहीं किया इंदा होता जी 2 मिनट पहले ही ने बोतल पिलवाए ने
ਅੱਛਾ ਜੀ ਹੁਣ ਖਾਣਾ ਖਾਵੇ ਇਹ ਲੇਬਰ ਰੋਜ਼ਾ ਕਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਰੋਜ਼ਾ ਸ਼ੁਦੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹਨ ਅੱਛਾ ਸਾਰਾ ਦੇ ਸ਼ੁਦੇ ਗੰਡਾ ਚਾਹੀਦਾ ਰਾਤ ਤਰਾਵੇ ਤੱਕ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹਿਦਾਇਤ ਕਰੇ ਆਂਦਾ ਤੂੰ ਛੱਡ ਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਵੀਰਾ हाथी क्यों की थी क्या है बल्ला निकला है ओए हां प्रेशर पे चाल मजदूर बंदा है इतने जा रगा क्यों सो जाना हाथ आ जा सो जा रहा है गर्मी थोड़ी है हां अच्छा ये हाल ले कुश्ती मारे ना हां कहीं मौके ना रे डाढ़ा कुछ तो मारे थे अच्छा ये हमरा रोटी दे रोटी चार में रोटी चाट में मार पहले हमारे यार बोलो ना यार ये कुछ साला नहीं मेरी तो रोटी देने पाओ जवान को कालो खा तू सारे इकट्ठे खाओ सर रोटी खा घन तू तो खाओ बिस्मिल्लाह करो मेरा बेटा खाओ खाओ लार रखना बिस्मिल्लाह करो मेरा खुदा गोदा जी तू सदी रहो बहो अब अभी प्लेट पाओ हमारे गोदे उड़ी हवा पर टोरवा कांडा दर्द की वे तू दवा रोटी खा वा धार धार करे आ गया ये कड़ी गाल है तो मिर्चा तो ना खाओ सो सही हां सही ना ना खाओ ये मिर्चा खानी है तेरे को ओ मैन हां अब साले मिर्चा चाह रहे हो लोग हां दे रहा है खाओ तू साले में ना ना खाओ तू वाला जवाब है जे खाओ खाओ खाना माशाअल्लाह लाइक करे सो शेयर करे सो ਵਾਹ ਵਾਹ हाँ ਤਰੀ ਕੱਢਾ ਬਸ ਆਈ ਰੋਟੀ ਦੀ खोल तू हूं बहाना भी मैं ਅੱਛਾ हां 45 ਮਿੰਟ ਯਾਨੀ ਮੈਂ ਬਿਆ ਮਜ਼ੀਦ ਖੜਨਾ ਪੋਸੀ ਕੈਮਰੇ ਨਾਲ इंशाल्लाह सारे हट में मैं रोटी पे बैठा हूं ਵਾਹ असां दे ना ला मार अच्छा ठीक है चल मार ना बिजली साले ने बेटे रोटी चावल खा दे हां ਚਾਚਾ ਸਵਾਰਾ ਜਮੀ ਮਾਨੇ ਦੀ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ થઈ ਇਹ ਪੱਕਦੀ ਪਈ ਤੈਨੂੰ ਦਾ ਤਾਮ ਹੋ ਗਿਆ ਨਵਾਂ ਤਾਪ ਆਦਾ ਤੇ ਨਵੀਂ ਰੋਟੀ ਲੱਗਦੀ ਪਈ ਤਾਰ ਜੀ हां जल्दी कर ਇਹ ਥਾਲ ਇਤਰੀ ਜਾ ਥੱਲੋ ਵੱਧੇ ਹਾਂ ਅੱਜ चलो लथे वदे ਜੀ चलो मिनट मार ਚਲੋ ਇਹ ਚਾਹ ਵਜੇ ਜਿਹੜੀ ਪੱਕੀ ਪੀ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ चाह वे कोई 5-4 बियां तो लगे मिनट मारिया हलैया ਬੰਦ ਕੀਤੀ ਹਲੇ बन जा